नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट, ट्रेनिंग मास्टर। आज हम डिस्कस करेंगे कम्युनिकेबल डिजीज की वूपिंग कफ डिजीज के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें व्हाट इज द कॉजेटिव एजेंट, ट्रांसमिशन एंड सिम्टम्स, कंट्रोल एंड प्रिवेंशन। साथियों, सबसे पहले वूपिंग कफ के बारे में जानते हैं। कॉजेटिव एजेंट, इट इज एन इन्फेक्शियस डिजीज काज्ड बाय बॉर्डीटेला परटूसिस। एक तरह का बैक्टीरिया है जिसका नाम है बॉर्डीटेला परटूसिस, जिसकी वजह से होता है। इट अकर्स इन यंग चिल्ड्रन, और ये यंग बच्चों में बीमारी हो जाती है। इट इज कैरेक्टराइज बाय माइल्ड फीवर, जो इसके लक्षण हैं, सिम्टम्स हैं, एंड इरिटेटिंग कफ अकर्स इन सीरीज ऑफ पैरोक्सिमस विदाउट ब्रीथिंग इन ए फाइनल इंस्पिरेटरी वूप। और जो है इसमें क्या होता है, फीवर और कफ हो जाता है। ये कॉम्प्लिकेशन ऑफ परटूसिस है। ब्रोंकाइटिस जो है हो जाती है, जिसमें मतलब फेफड़ों में सूजन हो जाती है। एंड ब्रांको निमोनिया एंड ब्रांकोसिएटाइसिस। द वायलेंस ऑफ कफ में काज्ड सब कंजक्टिवल हेमोरेज। और ये क्या होता है कि खांसी आते जाते क्या होता है, मतलब फेफड़ों में सूजन हो जाती है, और उससे क्या होता है कि ब्लीडिंग भी होने लगती है। साथ ही साथ हम जानते हैं ट्रांसमिशन, ये कैसे फैलता है। द सोर्स ऑफ इन्फेक्शन इज इन्फेक्टेड पेशेंट। द डिजीज स्प्रेड बाय ड्रॉपलेट इन्फेक्शन एंड थ्रू वोमिट्स। जिस भी मरीज को बीमारी हो जाती है, उसके संपर्क में आने से उसको हो जाता है, और उसके जो है आर्टिकल्स जैसे तावल है, उसका जो है हाथ मिलाने से या उसका कोई भी कपड़ा छूने से ये बीमारी जो है फैलने के चांसेस होते हैं। प्रिवेंशन एंड कंट्रोल की बात करते हैं तो नंबर 1 है अर्ली डायग्नोसिस बाय बैक्टीरियोलॉजिकल। सबसे पहले क्या करते हैं, उसका जो है चेस्ट का एक्सरे करते हैं और उसका जो है देखते हैं, और एग्जामिनेशन ऑफ नोज एंड थ्रोट सिक्रीशन, उसका एग्जामिन करते हैं और उसका ट्रीटमेंट शुरू कर देते हैं। एंड आइसोलेशन ऑफ कॉन्टेक्ट एंड केसेस, और जो भी बीमार है उसको जो है आइसोलेट करके अलग कर लेते हैं मरीज को। एंड ट्रीटमेंट विद एरिथ्रोमाइसिन, और एरिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक का इस्तेमाल इसमें होता है, यूज होता है। एंड एक्टिव इम्यूनाइजेशन विद परटूसिस वैक्सीन, और इसका इम्यूनाइजेशन तुरंत ही कराते हैं। डीपीटी वैक्सीन भी साथ ही लगवाते हैं। एंड पैसिव इम्यूनाइजेशन विद हाइपर इम्यूनोग्लोबुलिन, एक तरह की वैक्सीन है, हाइपर इम्यूनो गामा ग्लोबुलिन जो है वैक्सीन जो है वैक्सीनेटेड कराते हैं। तो इसी के साथ साथियों विराम देंगे। नमस्कार।